बूढ़े बाबा जंगल में शिकार करने निकले हैं ताकि उन्हें मजलिस में खाली हाथ न जाना पड़े, मगर यज्ञित मौका देखते ही सिपाहियों के साथ उन पर कमान खींच लेता है। बूढ़े बाबा को गुस्सा आता है, मगर यज्ञित चीख चीख कर बताता है कि कबीले की हर चीज पर मेरा हक है, लेकिन मेरे पास कुछ नहीं है। बूढ़े बाबा अपनी कमान फेंक कर उसे तीर चलाने को कहते हैं और यज्ञित उन्हें मारने के बहुत करीब पहुंच जाता है, मगर तभी तुर्गुत गाजी की कुल्हाड़ी बीच में आ जाती है और सारे सिपाही भी अपना रुख बदल लेते हैं। यज्ञित हमले की कोशिश करता है, मगर तुर्गुत गाजी उसे थप्पड़ जड़ देते हैं और उसका मुलाजिम सईद फौरन उसकी तलवार दूर कर देता है। बूढ़े बाबा उसे वहीं मारने लगते हैं, लेकिन तुर्गुत गाजी उन्हें रोकते हुए बताते हैं कि उसने सिर्फ आपसे ही नहीं बल्कि उस्मान सरदार से भी गद्दारी की है। बूढ़े बाबा बहुत शर्मिंदा होते हैं कि अब वो उस्मान सरदार को अपना